पंडाल दशा सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आ गए हैं दरभंगा कॉलोनी में, जहां पर थाईलैंड के बुद्ध मंदिर की थीम पर यहाँ भव्य पंडाल तैयार किया जा रहा है। हालांकि बारिश ने कुछ व्यवधान जरूर डाला है और उस व्यवधान के चलते जो कार्य है वो थोड़ा बहुत प्रभावित भी हुआ है, लेकिन फिर भी 22 तारीख तक ये जो पूजा पंडाल है इसको तैयार करने का प्रयास किया जा रहा है और कार्य अभी भी खराब मौसम के बावजूद भी पूरी रफ्तार के साथ आगे बढ़ रहा है। जैसा कि आप सब देख पा रहे होंगे विजुअल में कि यहाँ पर जो अभी स्ट्रक्चर्स है वो बनने शुरू हो गए हैं, कपड़ा लगाना शुरू कर दिया गया है, मूर्तियां बननी शुरू हो गई है, तो काम पूरी रफ्तार के साथ चल रहा है। लेकिन बारिश का जो व्यवधान है वो भी यहाँ पर आ चुका है।